ମୋ କଥା ଶୁଭାଉଛି ସମସ୍ତଙ୍କୁ? ସନ୍ଦୀପ, ୟେସ୍ ସାର୍, ଶୁଣାଯାଉଛି। ହଁ, ତ ସମୟ କ'ଣ ଡାଉଟ ଥିଲା କୁହ, ତମେ ଏବେ ଡାଉଟ ପଚାରିକି କହିଥିଲ। ସମୟ ଅନମ୍ୟୁଟ ହୁଅ। ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ଟ୍ୟାପ୍ କଲେ ପଳେଇ ଆସିବ ଅନମ୍ୟୁଟ ଅପ୍ସନ୍। ସମୟ ଶୁଭା ହଉଛି କି ନାହିଁ? ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭା ହଉଛି କି ନାହିଁ? ମଧୁସ୍ମିତା, ସେଇଠି ଯୋଉ ସମୟ କହୁଛି ଜାଣିପାରୁନି, ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ତମେ ଟ୍ୟାପ୍ କର। ହଁ, ସାର୍ ସେ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ ବୁକ୍ ଚେକ୍ କଲି, କିନ୍ତୁ ବୁକ୍ରେ କେବଳ ସେ ଆର୍ଟିକେଲ 21 ରିଗାର୍ଡିଂ ହିଁ ଲେଖା ହେଇଥିଲା। ମୋତେ କାହିଁ ଟିକେ ଲାଗିଲାନି, ମୁଁ କହିଲି ମେ ବି 10 ମାର୍କସ୍ର ମାନେ ମେ ବି ଆଉ କିଛି ଲେଖା ହେବ, କିଛି କେସେସ୍ ବିସେସ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରାହବ, କେମିତି କ'ଣ ସେଇଟା କରାହେଇଛି ବୋଲି। ହଁ, ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ସେଇଟା ଟିକେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ତମେ ତମର କନସେପ୍ଚୁଆଲ କ୍ଲାରିଟି ଦରକାର। ସେଇ ଯୋଉ ଟର୍ମିନୋଲୋଜିକୁ ନେଇକି ତମେ ଯେତେ ପାରିବ ଲେଖିପାରିବ, ବଟ୍ ସେଇ ଯୋଉ କନସେପ୍ଚୁଆଲ କ୍ଲାରିଟି ଯଦି ନଥିବ ତାହେଲେ ତମେ ଆନ୍ସର ଦେଇପାରିବନି 10 ମାର୍କର। ତେଣୁ ସେଟା ଟିକେ ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ କରିକି ଲେଖିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ୱିଥ୍ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ। ତାପରେ ଆମର ଯୋଉ ଖାଲି ସେଇ ଚାପ୍ଟର ନୁହଁ, ଫ୍ୟୁଚର ଅଫ୍ ଦ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଯୋଉ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟାରୀ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯୋଉ ଅଛି, ଆଜ୍ଞା ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟାରୀ ସିଷ୍ଟମ ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଯୋଉ ଜୁଡିସିଆଲ ସିଷ୍ଟମକୁ ବୁଝିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଜୁଡିସିଆଲ ସିଷ୍ଟମ ପ୍ଲସ୍ ଜୁଡିସିଆଲ ରିଭ୍ୟୁ, ଜୁଡିସିଆଲ ଆକ୍ଟିଭିଜିମ, ଏଇସବୁ ଜିନିଷକୁ ନେଇକି ବୁଝିଲେ ଯାଇକି ତମେ ପୁରା ଟୋଟାଲ ଆନ୍ସରକୁ ଭଲସେ ଲେଖିପାରିବ। ତ ସାର୍, ଆଜିର କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ହଁ ସେଇଠି ଟିକେ ସାର୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଲା। ହଁ ମୁଁ ଲେଖିଥିଲି କିନ୍ତୁ ଏଇଟା କାଟିଲି, ମୋତେ କାଇଁ ଲାଗିଲାନି ସାଟିସ୍ଫାଏ। ମୁଁ ପଢ଼ିଲି 2-3 ଜଣଙ୍କ ଆନ୍ସର, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ଅଲଦୋ ସେଇ ଗୋଟେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଥିଲେ, ମୋତେ କାଇଁ ଟିକେ ଲାଗିଲାନି। ମୁଁ କହିଲି ନା ମୁଁ ଆଉ ଟିକେ ୱେଟ୍ କରିବି, ଆଉ ଥରେ ପଢ଼ିକି ବୁକ୍ଟା ଲେଖିବି। ଠିକ ଅଛି। ତାହେଲେ ଆଜିର କୋଉ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଡାଉଟ ଅଛି କାହାର? ଓକେ, ତାହେଲେ ମୋତେ କୁହ, ଆର୍ଟିକିଲ 332 କୁ ଆର୍ଟିକିଲ 332 ରେ କ'ଣ ଅଛି? ଆର୍ଟିକିଲ 32 ରେ କ'ଣ ଅଛି ଆମର, କୋଉ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ ଅଛି? ଆର୍ଟିକଲ 32 ସାର୍, ହଁ, 32 ସାର୍, ଆଜିର, ହଁ ଆଜିର ଡେ 3 ରେ ଆମର କ୍ୱେଶ୍ଚନ କ'ଣ ଅଛି? ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆର୍ଟିକିଲ 32 ବିଷୟରେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଅଛି। ଆର୍ଟିକିଲ 32 ଇଜ୍ ଦ ସୋଲ ଅଫ୍ ଆୱାର କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ, ଯୋଉଟାକି ଆମ୍ବେଦକର କହିଛନ୍ତି। ସୋ ତାକୁ ତମେ ଜଷ୍ଟିଫାଇ କରିବା ୟେସ୍ ପାଇଁ ସାର୍। ପଡ଼ିବ। ତ ଆର୍ଟିକିଲ 32 କ'ଣ କହୁଛି? ଆଉ କେହି କହିବନି? ସମସ୍ତେ କ'ଣ ମ୍ୟୁଟ୍ ହେଇକି ରହିଛ? ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ଟ୍ୟାପ୍ କଲେ ସେଟା ପଳେଇ ଆସିବ ଅପସନ୍ ମ୍ୟୁଟ୍ ଅନମ୍ୟୁଟ୍ ର। ମଧୁସ୍ମିତା, ଅଭିଲିପ୍ସା, ରାକେଶ, ଦୀପାଲି, ଏମାନେ ସବୁ ଅନଲାଇନ୍ ଅଛ କିନ୍ତୁ କିଛି କହୁନ କ'ଣ ପାଇଁ? ତାହେଲେ ରେକର୍ଡିଂ କ୍ଲାସ ହିଁ ଭଲ ସବୁଠୁ। ସାର୍ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ରେମେଡି ସାର୍, କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ରେମେଡି ସାର। ସାର ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଟା ନୂଆ, ମୁଁ ଜାଣିପାରୁନି ଟିକେ କେମିତି କ'ଣ ହଁ ହଉଛି ହଁ ଟିକେ। ହଁ, ତ ଏବେ ଆର୍ଟିକେଲ 32 କହିଲେ ରାଇଟ, ଖାଲି କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ରେମେଡି ନାହିଁ, ରାଇଟ ଟୁ
कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडी। तो आर्टिकल 32 रे जो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडी अछि सेटा कोन कोन मेंशन करू छी सेतरे की कोई परिबो साउथ रे क्वेश्चन टा पचरिबे आर्टिकल 32 जो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडी जो हमें कहू छे ता माने कोन सर फंडामेंटल राइट वायलेट हेले कॉन्स्टिट्यूशन को डायरेक्टली जाई परिबो इतर सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ए जो हमर आर्टिकल 226 होची हाई कोर्ट को जाई परिबो आ आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट को जाई परिबो तो फंडामेंटल राइट कहार वायलेट हो सर गुड इवनिंग सर सौम्य कुत सर आर्टिकल 32 कहुचि जो लोक लोक लागिव कि तार फंडामेंटल राइट्स टा तार फंडामेंटल राइट्स टा सर माने फंडामेंटल राइट्स टा को सर को जगह रे ताको ये लागुनी तेनु सर डायरेक्टली सर अप्रोच कर परिवो सुप्रीम को सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 32 या फिर हाई कोर्ट को आर्टिकल 226 को ओके तो से जो राइट्स जो सिटीजन को फंडामेंटल तेनु करी सर एटा फंडामेंटल ऑफ फंडामेंटल राइट्स बोली कहा जाए ओके तो जो सिटीजन रो जो राइट टा वायलेट हला ताको हमें कोन कहूचे एग्रीव्ड सिटीजन ना नहीं एग्रीव्ड सिटीजन ए जो टर्म उडा को तमे मेंशन करिवो यदि मेंशन न करिवो ताले तुमको मार्क मिलिवो नी तो जतेबे ओटे एग्रीव्ड सिटीजन रो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट वायलेशन हला बा फंडामेंटल राइट बेसिकली कहूचे हमें फंडामेंटल राइट यदि वायलेशन हला ताले से ता पाखरे राइट रही छि जे डायरेक्टली से सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करि परिबो जोटा की आर्टिकल 32 कहू छि बट आर्टिकल 226 कोन कहू छि ना जदी गोटे लोकर फंडामेंटल राइट दि वायलेट ला से हाई कोर्ट को जाई परिबो प्लस फंडामेंटल राइट को छाडी कि भी अलगर जदी किछि इशू हला लीगल राइट भी जदी वायलेट ला से सुप्रीम कोर्ट को जाई परिबो नी बट हाई कोर्ट को से जाई परिबो तेनु जो राइट हमर जो एथरे जो हमर रीट जो रहछि पर्टिकुलरली रीट माने से जो रीट रो जो ज्यूरिसडिक्शन हमें देखिवा हाई कोर्ट रो बेसी आउ सुप्रीम कोर्ट रो कम तो सेति में ब्रॉडर ब्रॉडर पर्सन डा कोठी अछि हाई कोर्ट रे अछि एटा हला फर्स्ट जिंस तो ताकु नै की कहि छि जे तापर जो रीट्स हमर अछि एटा हला गोटे कांसेप्ट तापर रीट्स अछि रीट्स जो अछि हमें से रीट्स को मेंशन करि कि रीट्स कोन गोटे इंस्ट्रूमेंट रीट्स टा गोटे कोन वन टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स जे इंस्ट्रूमेंट टा को यूज करनती के सुप्रीम कोर्ट यूज करनती सुप्रीम कोर्ट वेरियस वे रे से तार केस टू केस बेसिस रे से यूज करंती दरकार पड़ले से गोटे पब्लिक ऑफिशियल को डायरेक्टली से डायरेक्शन दियंती किमा लॉयर कोर्ट को डायरेक्शन दियंती तो से रीट हला कोन गोटे इंस्ट्रूमेंट ताले मते को केतरा रीट्स अछि रीट्स केते प्रकार अछि पांचटा रीट्स तो फर्स्ट ला हैबियस कॉर्पस तापरे मैंडामस मैंडामस तापरे प्रोहिबिशन आउ सर्टियरी माने कोन ता भीतर डिफरेंस कोन बुझछो तमे सर हायर कोर्ट लॉयर कोर्ट को सर्टिफाइड करिवो को गुटे केस उपरे आ सर प्रोहिबिशन माने जदी लागिवो कि ताको सेटा आउट ऑफ एक्स्ट्रा ज्यूरिसडिक्शन बा तारो माने ओनली जोटा एक्स्ट्रा ज्यूरिसडिक्शन सेटा को से उठै नबो से केस टा को निज आड़ को नै आसीबो सुप्रीम कोर्ट तो के हायर कोर्ट टा लॉयर कोर्ट टू सर सेटा ओके ताले मते को हैबियस कॉर्पस कोन सर लिटरली मीनिंग हैला यू मे हैव द बॉडी माने से बॉडी को प्रोड्यूस करिया पई हमें प्राइवेट बॉडी हो किबा गवर्नमेंट को हमें सर हमें नहीं सर हाई मेरे सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे पारियो ओके मांडामस आ जने के को समय ठीक आंसर दउची आ के जानि छो मांडामस माने कोन मांडामस माने कोन तुम बा प्रीलिम एग्जाम लेकि तो मेन एग्जाम दबो समस्ते से जो ऑर्डर दबो पढ़ेथिला सर हां मांडामस ऑर्डर ऑर्डर देबो सुप्रीम कोर्ट कहा को ऑर्डर देबो मांडामस माने वीक कमांड इंस्टीट्यूशन गोडा को पब्लिक इंस्टीट्यूशन ना प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सर सर पब्लिक प्राइवेट बोथ सर
No sir, only yeah, it is for public and private. Both. Mandamus means we command. Means जाने जाते निजरा जोटा given work अच्छे ताकु जाते ठीक बाबरे ना करुचे then court will command him to do his work properly. Okay, it is both for private as well as public employment. Okay. तो last जो रहिला sir. To perform a public or statutory duty. Public माने खाली government नो statutory person को भी से order दे पड़ी हो. Okay. ताले last time हमारे जो read रहे ना वो quorum हो. ता माने कौन? उन्होंने मैंने under what authority? To explain the authority of a given entity. Okay. तो आउ जन के एक्सप्लेन करो तार मीनिंग ता मते कहिला मते एक्सप्लेन करो सपोज मु गोटे पब्लिक ऑफिशियल पब्लिक ऑफिस हां यस सर एनी पर्सन जदी गोटे ऑफिस बिहाफ रे किछि भी मिस्टेक करू छी ताले ता बिहाफ रे आउ के जने भी पीआईएल भलिया लिटिगेशन दे परबो सो दैट ता ऊपर गोटे इंक्वायरी हे परियो ओके तो सही जो बेसिकली से मिस्टेक करू कि न करू बट से यदि कोन करू छी ना से तर से जो तारो पावर बा जुरिसडिक्शन को एक्सरसाइज करू छी सेटा में भी ठीक हेतबो को भूल लेतै पर सेटा कोर्ट डिसाइड करियो बट सेठी जते बले कोर्ट पछरिबो जे बाय व्हिच अथॉरिटी बा व्हिच बेसिस यू एक्सरसाइज दैट पावर सही जिनसडा को से क्यू वारंट कोंदी तो ए क्वेश्चन डायरेक्ट भी से डिफरेंट टाइप ऑफ रीड भी पचरि परिबो कोन पे नै क्वेश्चन जेतु पचरि छी हार्ट एंड सोल ऑफ द क्वेश्चन हमें कोन पे कहू छे ए क्वेश्चन तो ऑलरेडी पढ़ी सर छी बट डायरेक्टली तो सही क्वेश्चन आउट रिपीट हबो नि तनो टिके अलगा पकेबो जेंति हमर 2018 रे पचर तला आर्टिकल 32 सोल ऑफ पावर क्वेश्चन अंबेडकर कहितले ताको एग्जामिन करिया पे कहितले किए 2015 रे से क्वेश्चन पडतला किंतु 2018 रे सही टाइप रो क्वेश्चन पडला कोन द राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी इज ऑफन डिस्क्राइब्ड एज द मोस्ट फंडामेंटल ऑफ ऑल द फंडामेंटल राइट्स माने तारो मीनिंग हैला जो क्वेश्चन 2015 रे पडतला 2018 सेम पूरा क्वेश्चन सेम बट ताको ऑल्टे की पचर छी त सही टाइप रो क्वेश्चन को तमे डील करबो तो जो जो माने आंसर लिखी छ तो समान देखु थी बहुत को मान को थरी तमे लिखी छ तो बहुत कम पिला आज सबमिट कर छ आंसर जो माने तांकु मु बेसिकली 4 5 जण ही सबमिट करचंदी दिन सुधा एबे सुधा जदी हम देखे 10 जण कते सबमिट करचंदी तो सेते बेले मु जते बेले आउ से जो इवैल्यूएशन करबी सेते बेले मु आउ किछि जिंस तुमको कहिबी जस्ट खाली फंडामेंटली मु ए जिंसडा कहू छी तापर सेकंड जिंस वाला कोन सेकंड क्वेश्चन ब्रिंग आउट द डिफरेंस बिटवीन फंडामेंटल राइट एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी तो फंडामेंटल राइट आउ डीपीएसपी भितरे समस्ते जानिचो तार तार माने कोन फंडामेंटल राइट कोन डीपीएसपी कोन जानिचो तो तार पांचटा डिफरेंस हमें इथरे जस्ट डिस्कस करियो बहुत सारा डिफरेंस रहइबो बट पांचटा मेजर डिफरेंस डिस्कस करिवा तो फर्स्ट डिफरेंस कोन हो हे परिवो सर एटा पार्ट 3 रे अछि एटा पार्ट अछि एटा पार्ट 3 रे अछि आ एटा पार्ट 4 रे अछि legally enforceable yes sir it is not legally enforceable enforceable tapre second difference kon hai paribo hmm
So the fundamental rights, they have legal sanction, but in directive principle, they have moral and political sanction. ओके तमे ए पॉइंट रे ताकु मेंशन करि परिबो दे हैव लीगल सैंक्शन बट डीपीएसपी हैज मोरल मोरल ऑब्लिगेशन सर रादर सैंक्शन परहैप्स इट मे बी एक्यूरेट फॉर ऑब्लिगेशन हां एटी देखो फंडामेंटल राइट रे हमरो कोन फंडामेंटल राइट तो एटा भी हमरो लीगल ऑब्लिगेशन रहूची स्टेट रो एथरे भी डीपीएसपी रो कोन मोरल ऑब्लिगेशन रहूची यस सर तो एडा त हमें गोटे पॉइंट रे भी लिख परबा आउ कोन डिफरेंस है यस सर एनफोर्सिबिलिटी एंड सैंक्शन रे से दुटा जीवो सर पॉलिटिकल डेमोक्रेसी फंडामेंटल राइट सोशल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी डीपीएसपी ओके यस सर तो फंडामेंटल राइट इज बेस्ड ऑन पॉलिटिकल कोन पॉलिटिकल डेमोक्रेसी पॉलिटिकल डेमो इट ओके पॉलिटिकल डेमोक्रेसी आ इथरे हमर डीपीएसपी रे कोन सोशियो इकोनॉमिक सोशियो इकोनॉमिक सोसाइटी बा सोशियो इकोनॉमिक हमर जो कहि परबा एम्पावरमेंट सोशल एम्पावरमेंट इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट ई सब जिंस व्हाट यूज करि परबा तापर नेक्स्ट डिफरेंस कोन हेबो Sir, in fundamental rights, they do not require any legislation. They are automatically enforced. And in DPSP, they are required legislation, and they are not automatically enforced. Okay. So fundamental right को हमें जो enforce करूँ चंती, state जो पोसे enforce करूँ ची, से जो enforce करिया पे ही fundamental right को enforce करिया पे ही, तारो legal sanction दरकार नहीं. कौन पे ही ना सेटा fundamental right. बट डीपीएसपी रे हमरो लीगल सैंक्शन दरकार होची जे जोटे कि नेक्स्ट हमरो जो क्वेश्चन रहीची हमरो लास्ट क्वेश्चन थर्ड नंबर क्वेश्चन डीपीएसपी हमें केमिति हमरो जो इंप्लीमेंट कराईची तब से डीपीएसपी मानन को तो सही जिंस को तमे इथरे मेंशन करि परिबो जे ऑटोमेटिकली एडा एनफोर्स्ड एडा लीगल सैंक्टिटी रिक्वायर्ड तापर नेक्स्ट डिफरेंस सर फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड positive as well as negative in character whereas dpsp always explains a positive character towards government policy for welfare of the state okay very good so fundamental right re amar positive bi rahuchi negative bi rahuchi kon pai na ame jo negative rahuchi ame ta kon kahuche amar jo exception kahuche ba affirmative action jo kahuche to हमरो एटा कोन गोटे जो प्रोविजन अछि फंडामेंटल राइट जो प्रोविजन अछि सेटा हमरो पॉजिटिव भी रहउछि नेगेटिव भी रहउछि बट डीपीएसपी रे ओनली पॉजिटिव बेसिकली पूरा फुल्ली हमें कहि परिया पॉजिटिव रिपरकशन रहउछि लास्ट डिफरेंस कोन कोहो के कहि परिबो फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड ड्यूरिंग इमरजेंसी बट डीपीएसपी कैन नॉट बी सस्पेंडेड ड्यूरिंग एनी सिचुएशन यस सर ओके सो बट डीपीएसपी रो किछ त लीगल टेंडेंसी ही नाही जे जेमिति कि से सस्पेंड होबो या एनफोर्स होबो ए पर्यंत त सेमिति किछ परमानेंसी मेंटेन ही है नी नो ए पॉइंट त हमें गोटे कंप्लीट वैलिड पॉइंट भी कहि परिया नी हां जेहेतु किछ मेंशन नाही ताकू तमे एथरे सपोज तमे किछ माने पॉइंट पाउ न ताकू लास्ट तमे मेंशन करि परियो बट हमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट इन प्रेजेंट क्राइटेरिया फंडामेंटल राइट्स इज इन द अबव पोजीशन देन डीपीएसपी बट द स्कोप ऑफ फंडामेंटल राइट कैन बी लिमिटेड बाय द आर्टिकल 31 ऑफ डीपीएसपी 31 ए ऑफ डीपीएसपी ओके व्हेयरएज डीपीएसपी नॉर्मल क्राइटेरिया रे इट इज बिलो द फंडामेंटल राइट्स ओके फंडामेंटल एटा हमर को कोथरे हमें तमे जानु छो एटा ई जिंसोटा तमे कोठी जानि आपे पाउ छो सर आर्टिकल 31 ए जो अछि एक्विजिशन ऑफ स्टेट्स और 31 सी भी अछि 31 बी भी अछि शेड्यूल 9 पई का त ए माने रिस्ट्रिक्ट करू छंती फंडामेंटल राइट्स को वेयर एज 14 और 15 आर्टिकल सेटी रिस्ट्रिक्ट हे जाउ छी हां तो 14 आउ 15 आर्टिकल जो रहउ छी सेटा रिस्ट्रिक्ट हे जाउ छी हमरो का द्वारा
when DPSP comes, automatically fundamental rights for 14 and 15 they invalidated. तो एमती है कि तुम्हें ये जो हमें जो इंपोर्टेंट पांचटा पॉइंट डिस्कस करले याकु तुम्हें रिप्रेजेंट कर परे तापर बहुत सारा पॉइंट भी अछि. हां सर आउटे हमरो जोटा फंडामेंटल राइट कैन डिक्लेअर ए लॉ और पॉलिसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बट डीपीएसपी कैन नॉट कोर्ट फंडामेंटल राइट्स को अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इनवैलिड डिक्लेअर करि परबो बट डीपीएसपी को कोर्ट केबे भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल करि और इनवैलिड करि परबो नि. हां सेटा फंडामेंटल राइट मेन पॉइंट है. हां हां सही पॉइंट है एडी तमे मेंशन करि परबो. ओके तो एंथि कि ई पार्ट हमें कंप्लीट कर देले तापर देखो. हेलो हां सर सर जो कॉन्ट्रैक्चुअल वर्तन कॉन्ट्रैक्चुअल रिक्रूटमेंट जो गवर्नमेंट रो चली छि सेटा आर्टिकल 38 को वायलेट करू छि डीपीएसपी को किंतु लोक माने जाय पन्नांती सुप्रीम कोर्ट को माने सब ये पाई तो इट नॉन जस्टिफाइड सर सेटा सेटा को सर हमें इंक्लूड लिखि पारी है कि सेटा को माने लिखिले नेगेटिव इंप्रेशन को ए क्वेश्चन ने लिखियोगी ए क्वेश्चन ने लिखिया दरकार नै माने माने जेंती आपण गोटे क्वेश्चन थिले किटा फुलफिल करूनी बोली नै एम्ति गोटे पॉइंट आमे देई परिबो कि नै एम्ति पॉइंट आ दबाटा नै जेते डिफरेंस पचारि छी तमे एग्जांपल किछि देबा दरकार नै माने एही भले एग्जांपल देबा दरकार नै किंतु जदी पचारि छी क्रिटिकली एग्जामिन करै छी जो नेक्स्ट क्वेश्चन रे क्रिटिकली एग्जामिन अछि सेहीटा इम्प्लीमेंटेशन हेछि पर तर हेनी ए पजंत सेहीठी लिखि लेबो. चारि नंबर क्वेश्चन का सर जो अछि वीक मेथ रे आमे देई परिबो किटा. हां ओ थर्ड नंबर क्वेश्चन जो अछि क्रिटिकली सेहीठी लिखिले एप्रोप्रिएट हबो. ओके तो एबे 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 हम डिस्कस करिवा क्वेश्चन नंबर 3 के जने लाउड स्पीकर दे दिसो मो कथा डबल सु आउ छी. तो फर्स्ट देखो क्वेश्चन पर पढ़ी दउ छी मु तापर आंसर देबे ट्राई करबो. क्रिटिकली एग्जामिन द एक्सटेंट टू व्हिच डीपीएसपी हैव बीन इंप्लीमेंटेड सो फार. तो हमर जो डीपीएसपी अछि डीपीएसपी हमर कोन होउ छी इम्प्लीमेंट करुची स्टेट. तो जेतेबेले स्टेट इम्प्लीमेंट करुची स्टेट माने हमें सेंटर कहि परिवा सेंटर हो कि स्टेट हो से जेतेबेले इम्प्लीमेंट करुचंती ताकु तमे एग्जामिन करिया पे कहउचुन. तो तमे कहो जे डीपीएसपी जो इम्प्लीमेंट होउची केमति इम्प्लीमेंट होउची थ्रू डिफरेंट एक्ट्स वेरियस गवर्नमेंट लेजिस्लेशंस. ओके वेरियस गवर्नमेंट लेजिस्लेशन खाली एक्ट माने तमे कोन खाली एक्ट रे तमे लिमिट हे जाउछ तनु तमे कोन करबो ना वेरियस गवर्नमेंट लेजिस्लेशन बा वेरियस गवर्नमेंट लेजिस्लेशन कहि परबो कोन पई ना लेजिस्लेशन जदि हम देखु जे लेजिस्लेशन माने कोन लेजिस्लेशन माने खाली एक्ट नहु एक्ट रे हमर कोन जाउछ रूल भी जाउछ नै एथरे सब जिंसो कवर हे जाउछ. हां तो एई केस रे तमे एई जिंसडा लेखि परिबो. तो सेई जिंसडा को तमे इंट्रोडक्शन रे लेखिबो जे डीपीएसपी रो एक्चुअली डीपीएसपी जो इंप्लीमेंट होउची केमिति इंप्लीमेंट होउची थ्रो गवर्नमेंट लेजिस्लेशन थ्रो पार्लियामेंट और हमरो स्टेट लेजिस्लेचर. ओके तापर तमे क्रिटिकली एग्जामिन करिबो जे केमिति इंप्लीमेंट हेची. तो फर्स्ट तमे कोन लेखिबो ना बेसिकली किछि एग्जांपल दबो हला. तो डीपीएसपी केमिति इफेक्टिवली हमरो इंप्लीमेंट हेची ताकु तमे एग्जांपल दबो ताले मते कहो किछि एग्जांपल मते कहो फर्स्ट एग्जांपल के कहबो सर एमजी नरेगा. एमजी नरेगा तो एमजी नरेगा जो अछि हमरो एमजी नरेगा को डिस्कस करबा अगुरु म आउडे क्वेश्चन पचर छी डीपीएसपी हमरो केतरा प्रकार रो हमरो अछि थ्री टाइप कोन कोन सोशलिस्ट गांधीयन लिबरल लिबरल इंटेलेक्चुअल. तो ए जो सोशलिस्टिक प्रिंसिपल अछि आउ गांधीयन अछि लिबरल इंटेलेक्चुअल अछि सेटा कोन माने सेटा कॉन्स्टिट्यूशन रे अछि ना हमें खाली भाबी दउछे ना कॉन्स्टिट्यूशन रे नाही. ओके तो कॉन्स्टिट्यूशन रे ई सब नाही. तो तमे मते कहो जे डीपीएसपी जो अछि आर्टिकल हमर फंडामेंटल राइट अछि तापर डीपीएसपी अछि. तो डीपीएसपी रो जो आर्टिकल केते रु केते कवर होछि सेटा तो 36 रु 51 आर्टिकल 36 रु 51 तो आर्टिकल 36 कोन डेफिनेशन ऑफ स्टेट. या डेफिनेशन ऑफ स्टेट आउ कोठी मेंशन होई छि डेफिनेशन ऑफ स्टेट सो फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 13 आर्टिकल 13
तो एबे आसो एटा हमरो कोन बेसिक टेक्निकल पार्ट तो एही हमें जो एमजी नरेगा कहूचे एमजी नरेगा इंप्लीमेंट करूचे बोली कहिलो तो एमजी नरेगा जो इंप्लीमेंट होची को डीपीएस को की डीपीएसपी को बेस करके एटा इंप्लीमेंट हिची सर जो मिनिमम वेजेस एक्ट जो आर्टिकल 39 सेटा इक्वल पे इक्वल आर्टिकल 39 रो डीपीएसपी जो आर्टिकल 39 अछि सेतरे हमरो हमरो जो मिनिमम वेज को प्रोवाइड करिया पे स्टेट को इंस्ट्रक्शन दियै छि कॉन्स्टिट्यूशन इंस्ट्रक्शन हो छि स्टेट को तनो स्टेट कोन कला ना एमजी नरेगा एक्ट एनएक्टमेंट कला तापरे मिनिमम वेज से प्रोवाइड कला ओके तो एमजी नरेगा रो फीचर तो समस्त जानिथिबो तमे इंटरव्यू रे पचारी परिबे समस्त देखिबो तार फीचर मन रखिबो जेमती 100 डेज मिनिमम वर्क हमरो बीपीएल कैटेगरी मान को सर 39 ने इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क फॉर मेन एंड वुमेन अछि वेयर एज 43 आर्टिकल रे अछि इट इज फॉर लिविंग वेज मिनिमम वेज तो मेंशन नहीं बट लिविंग वेज इज देयर दैट इज मिनिमम वेज वेज प्लस फेयर वेज ओके तो 43 रहला मिनिमम वेज आउ 39 रहला इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क इक्वल पे इक्वल वर्क जो एमजी नरेगा रे जो अछि हमरो सेटा इक्वल पे इक्वल वर्क भी रहउछि ना नहीं हां सर 100 डेज एम्प्लॉयमेंट बोथ फॉर मेल एंड फीमेल तो इक्वल पे इक्वल वर्क होगो इक्वल पे इक्वल वर्क भी रहउछि आउ मिनिमम वेजेस भी सेतरे रहउछि तनो हमें कहि परबा आर्टिकल 39 भी एते 39 को भी इंप्लीमेंट करछि 43 को भी इंप्लीमेंट करछि ओके ता आउ आउ कोन एग्जांपल लेई परबो एटा गोटे एग्जांपल देलो तो एमजी है कि तुमे 4 5 टा तुमे मिनिमम एग्जांपल देबो आउ कोन हेई परबो सर आर्टिकल 43 गार्डियन प्रिंसिपल्स को रिप्लेस करूची केबीआईसी खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज का बोर्ड सति पई बना है छी हां आर्टिकल को इंप्लीमेंट नेक्स्ट आर्टिकल 48 ए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बनी छी एंटी मैटरनिटी बेनिफिट बनी छी आर्टिकल 40 देयर आल्सो हां ठीक अछि मु खाली जस्ट लेखि दउ छी फर्स्ट ला तमे केबीआईसी कहलो तापरे एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करिया पे कहउ छो तापरे तमे कोन कहउ छो 48 ए सर मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट तो तमे कोन करिवो ना फर्स्ट जिंस लेखिबो सोशलिस्टिक प्रिंसिपल को केमती इंप्लीमेंट हिची लेखि परिबो गांधीयन प्रिंसिपल को केमती इंप्लीमेंट हिची लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल को केमती हिची लिमिट हमर इंप्लीमेंट हिची ताको लेखि परिबो तो सेडा हमर बुक रे अछि तापर से कोन होई छी क्रिटिकली एग्जामिन कहि छी तो सेहीटी तमे कोन लेखिबो ना क्रिटिकली एग्जामिन जेहेतु कहि छी हमर किछु प्रॉब्लम रहउ छी डीपीएसपी को इंप्लीमेंट करिवारे ताको तमे डिसएडवांटेज और सही जो 4 नंबर क्वेश्चन जो देई छी वीकनेसेस ऑफ डीपीएसपी सही थरे भी ताको इंक्लूड करि परिबो को क्वेश्चन रे 3 नंबर क्वेश्चन रे बट 4 नंबर क्वेश्चन जो पचार छी वीकनेस ऑफ डीपीएसपी सेटा कोन 10 नंबर क्वेश्चन त ताको एलाबोरेटली लेखिबो बट एथरे जो लेखिबो 3 नंबर क्वेश्चन रे सही वीकनेस को लेखिबो कम वर्ड रे तमे ताको लेखि परिबो ना सर माने जोटा इंप्लीमेंट हो हेई छी सेटा ठीक से हेई नै ना तो सारो क्रिटिकली हमको लेखिबार छ जेमते एबे मिनिमम वेजेस एक्ट करि दे छेंते इक्वल पे इक्वल पर बट एबे भी मेन वुमेन मान को माने डिफरेंस रहुची ना एज कंपेयर टू वुमेन मेल मान को अधिक मिलु छी तो सेईटा लिखिबा को हबो क्रिटिकली रे सेईटा कोन आला सेईटा डीपीएसपी रो वीकनेस की नहीं हां हां सेईटा तुम को से वीकनेस तो मैं पॉइंट रे देखियो कॉन्स्टिट्यूशनल फोरफादर्स माने एति पई का वेयर एज फंडामेंटल को राइट्स को पूरा फंडामेंटल कले वेयर एज डीपीएसपी को गोटे मोरल ऑब्लिगेशन रखले ड्यू टू लैक ऑफ माने हमर लिटरेसी रेट एते कम थिला रिसेंटली इंडिया इंडिपेंडेंस पाई थिला नेक्स्ट इकोनॉमिक क्राइटेरिया एते कम थिला लोक मनक भितरे बिलीफ आउट टेंडेंसी रो नेचर बहुत अधिक थिला सो दैट एटा भी त हम गोटे लेखि परबे हिस्टोरिकली हां सेटा रिएक्शनरी नेचर पॉइंट रे जिको तो एई जिंस को तमे लेखि कि कंक्लूड करि परबो हला तो क्रिटिकली एग्जामिन रे तमे वीकनेस रे जो पॉइंट लास्ट रे तमे लेखिबो सही क्रिटिकली एग्जामिनर रे भी तमे लास्ट रे लेखिबो तो मु एटी गोटे एग्जांपल दउ छी आर्टिकल 44 हला आर्टिकल 44 कोन कहउ छी यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी बट यूसीसी कोन कहउ छी यूसीसी इंप्लीमेंट करिया पे स्टेट को डायरेक्शन दउ छी कॉन्स्टिट्यूशन
बट यूसीसी कौन एप्लीकेबल हो पारे किनि तो कौन हो पारे सेटा को भी तुम ये मेनसन करके तो यहाँ कौन एटा गोटे कौन एटा विकनेस अफ डीपीएसपी बट डीपीएसपी विकनेस नहीं बोली भी तुम लास्ट तुम मेनसन कर कौन डीपीएसपी टाइम इम्प्लीमेंट हो पारे तो जमी आम बहुत सारा ल कमिशन एवं जो रिसेंट ल कमिशन कही कौन डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करने एबे भी आम पाखे टाइम आसीना से टाइम आसे आम ओबिययसली इम्प्लीमेंट करके तो से जिनस को लेकिन तुम कनक्लूड कर पार तो सेमती आमर जो चार नंबर क्वेश्चन को तुम विकनेस जिते सब अच्छी एलाबोरेटली तुम मेनसन करके एक्जामपल देखिए तुम मेनसन कर तो आज क्वेश्चन भितर आउ कह कौन डाउट रही कह ओके तो आउ समय कौन डाउट पचार कह ओके क्लोज करवा थैंक यू फॉर पार्टिसिपेटिंग इन डिस्कशन बाय बाय गुड नाइट सर थैंक यू सर